नवीन व्यक्तिगत सचिव हेले आदित्य महापात्र। ओएस आदित्य महापात्र को नियुक्ति देले राज्य सरकार। साधारण प्रशासन विभाग पक्षरु विज्ञप्ति प्रकाश। ओडिशा विधानसभा विरोधी दल नेता तथा पूर्वतन मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक व्यक्तिगत सचिव भावे वरिष्ठ ओएस आदित्य महापात्र को नियुक्ति मिली। आज एने साधारण प्रशासन विभाग पक्षरु विधिवत विज्ञप्ति जारी होईछि। श्री महापात्र पूर्व नवीन पट्टनायक मुख्यमंत्रित्व काल में मुख्यमंत्री अतिरिक्त सचिव भावे कार्य करुथिले। एबे सरकार परिवर्तन परे पूर्वतन मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक लिखित अनुरोध पर श्री महापात्र को व्यक्तिगत सचिव भावे नियुक्ति दिया जायछि। सरकार परिवर्तन हेबा परे श्री महापात्र को संसदीय व्यापार विभाग को बदली करा जायथिला ओ एबे तांकु एही नुआ नियुक्ति मिलिछि। बीजेडी सरकार समय रे श्री महापात्र मुख्यमंत्री अतिरिक्त सचिव भावे नियुक्ति पाइथिले मध्य अण आनुष्ठानिक भावे बीजेडी रो सर्वे सर्वा वीके पांडियान व्यक्तिगत सचिव भावे दायित्व निर्वाह करुथिले। अन्य पक्षरे नवीन निवास रे बीजेडी सांगठनिक व्यापार बुझुथिबा ओएस रविंद्र सेठी को निराश सेवाक पड़िछि। से मुख्यमंत्री ओएसडी भावे कार्य करुथिले। एबे भी तांकु नवीन निवास रे देखिबा को मिलुथिबा बीजेडी महल रे चर्चा हेउछि। ब्यूरो रिपोर्ट एटीवी ओडिशा लाइव। LIT Luxury Institute of Technology. LIT provide a graduation course BCA, BSc Computer Science, BSc ITM and BSc Data Science in Bhubaneswar. Contact number 067425444690. LIT Luxury Institute of Technology.